पार्सल का फ़ोटो डालेगा वही मैसेंजर में, मैसेंजर में डालेगा। आज आए हैं, ये LG का यूनिट है, इसमें बैरिंग का साउंड है, कंडेंसर फैन का। इसको नीचे वाली जो खोलेंगे, नीचे वाला कंडेंसर खोलना है, बैरिंग चेंज करना है। गंदगी है बहुत ज़्यादा, कंडेंसर क्लीन करना है। सर्विस हो रही है, सर्विस। ये हमारे वैसल भाई सर्विस कर रहे हैं।